हाय फ्रेंड्स, वी आर बैक बीस्ट ब्रिगेड। मैं ताहा फक्कड़, मेरे पीछे राज लाकड़ावाला एंड एज यूजुअल हमारे रेगुलर राइडर कैज़र जोड़ियावाला सॉरी। वी आर स्टार्टिंग ए न्यू राइड। दिस टाइम आर मैसेज इज सेव वाटर सेव लाइफ, नो वाटर नो लाइफ। दिस इज़ व्हाट वी आर ट्राइंग टू प्रमोट थ्रू दिस राइड। जल बचाओ, जल है तो कल है, ये सारी चीज़ें तो हम डेली सुनते आते हैं, बट नो वन फॉलोज़ इट। कोशिश करते हैं बट कहीं ना कहीं चूक हो जाती है। विद दिस राइड वी ट्राई टू प्रमोट दिस मैसेज कि भाई आज अगर नहीं बचाएंगे पानी तो कल पृथ्वी और जीवन का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा। तो यही चीज़ को प्रमोट करना चाहते हैं हम लोग। एंड वी आर ऑन ए राइड फ्रॉम गुजरात टू राजस्थान, कवरिंग ऑलमोस्ट 4 to 5 cities। देखते हैं। राइट नाउ द टाइम इज़ 11:30 और वी आर स्टार्टिंग आवर जर्नी फ्रॉम राजकोट। वी आर ऑल सेट, पर लास्ट मिनट पैकिंग वगैरह सब हो गया है कैज़ार भाई वगैरह का। वी आर जस्ट अबाउट टू स्टार्ट एंड लेट्स सी हाउ इट गोज़। हाय फ्रेंड्स, इट्स 12:36 राइट नाउ। 1 घंटा हुआ है हमें निकले हुए एंड सबको भूख लग रही थी। मेरे पीछे कैज़ार भाई और मेरे सामने राज भाई बैठे हैं और सबको भूख लग रही थी। डिनर किसी ने नहीं किया था, तो ये सिर्फ आधा है, आधा तो मतलब हवा में उड़ गया। और चाय पी है एंड ट्रैफिक काफ़ी हैवी ट्रैफिक है रास्ते पे। सामने से जो ऑन कमिंग ट्रैफिक है दैट इज़ ऑल्सो ट्रबलिंग अस। और इस अहमदाबाद रूट पे काफ़ी डाइवर्शंस हैं एंड डाइवर्शंस हैव लिटरली स्क्रूड आवर हैप्पीनेस। सो या हम लोग अभी चोटिला पहुंचने वाले हैं। वी हैव नॉट कवर्ड मच बट वी एक्सपेक्ट टू कवर द जर्नी फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स। यहाँ से वी एक्सपेक्ट कि भाई ज़्यादा डाइवर्शंस ना मिले, 4 ट्रैक हाईवे मिले ताकि हम लोग स्मूथली ड्राइव कर सकें एंड वी कैन ट्रैवल। चलिए, गुड नाइट। हाय गाइस, अभी बज रहे हैं 3:45। हम लोग अभी अहमदाबाद हाईवे पे हैं एंड ये कोई ढाबा जैसा है छोटा सा। चाय पीने के लिए रुके थे बट हवा इतनी बढ़िया थी कि 1 घंटा रिलैक्स करने का मूड किया। हमने होटल के ओनर से बात किया कि भैया ये जो आपके खाटले हैं बेड थोड़ा यूज़ कर सकते हैं, तो उन्होंने भी बोला कि हाँ सो जाओ आप लोग। तो रियली वी आर एंजॉइंग, वी आर ट्राइंग टू गेट अ गुड स्लीप। 1 घंटे के लिए रिलैक्स होना चाहते हैं। कैज़ार भाई बोल रहे हैं कि नहीं मैं नहीं सो, तो वो हमको उठाने वाले हैं अगर हम लोग सो गए तो डीप स्लीप में। ये राज भाई सोने की तैयारी में, मैं अबाउट टू स्लीप और कैज़ार भाई अपनी यादों में खो गए।
5. Pan 5. Pan 5.
लई हिलती है हम पकड़ गए तो हेलो फ्रेंड्स, अभी हम लोग ताहिराबाद से लगभग 40 किलोमीटर्स के आसपास है एंड वी केम अक्रॉस दिस पर्टिकुलर लोकेशन. आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं. इट इज़ एन ऑसम व्यू. वी couldn't स्टॉप आवरसेल्फ. एक्चुअली फ़ोटो सेशन का प्लानिंग कल के लिए था, बट जैसे ही हमने ये स्पॉट देखा, so we couldn't stop ourselves from capturing the moments and capturing the landscape that is available here. ये सेल्फी पॉइंट है एंड सीरियसली इट्स रियली ऑसम. ये जो आप देख रहे हैं बैकग्राउंड, इट्स ऑसम. द रोड गोइंग देयर जिगजैग. ये कम्प्लीटली घाट सेक्शन है. कोई हिल था, ये मंदड़ा या समथिंग हिल. आई विल जस्ट लेट यू नो इन द कमेंट कि कौन सा हिल था. बट या, दिस रियली इज़ एन ऑसम प्लेस for a selfie or a video shoot or any kind of photo session. Yeah. नमस्कार दोस्तों, मैं ताहा फक्कड़. मेरे साथ कैज़र जोडियावाला और राज लाकड़ावाला. हम तीनों बाइक राइड पर निकले हैं राजकोट से अहमदाबाद होते हुए संतरामपुर से. आज हम लोग पहुँचे हैं मज़ार फ़करी, जो मौलाई बाबजी फ़खरुद्दीन साहिब का मज़ार है, दरबार है. और हम तीनों ने ये दुआ मांगी और पूरे रास्ते में हमने ये संदेश दिया कि पानी बचाओ, जल बचाओ, जल नहीं तो जीवन नहीं. दोस्तों, आप सभी ने कहीं ना कहीं सुना होगा कि जल बचाओ ये नारे हर बार लगते हैं, बट होता कुछ नहीं है. आज हम इस परिस्थिति में आ गए हैं कि कई जगहों पे पानी की किल्लत महसूस होने लगी है. लोगों को पीने का पानी, साफ़ पानी तक मुहैया नहीं होता है. जिन लोगों को ये पानी की कमी महसूस होती है या जिन जगहों पे ये पानी की कमी है, उन लोगों को एहसास है कि पानी की कीमत क्या है. बट शहरों में और कई जगहों पे जहाँ पे पानी की अभी तक कमी नहीं हुई है, उन जगहों पे पानी का बिगाड़ कई ज़्यादा होता है. जाने अनजाने में आज हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कई बार पानी का बिगाड़ कर देते हैं. गाड़ियाँ धोने में, फ़र्श साफ़ करने में, ये सारी चीज़ों में हम कई लीटर पानी बर्बाद कर देते हैं जो किसी के काम नहीं लगता है. दोस्तों, हमारा संदेश यही है कि इस पानी को अगर नहीं बचाया जाए तो पृथ्वी पर जीवन का अस्तित्व नहीं बचेगा. तो हम सबको मिलकर ये कोशिश करनी होगी कि पानी को बचाया जाए, ताकि आने वाली पीढ़ी, आने वाले समय में हम जीवन को बरकरार रखें. आपके माध्यम से और सभी के माध्यम से हम यही एक संदेश देना चाहते हैं कि जल है तो कल है, और उसी के लिए हम ये संदेश दे रहे हैं हर किसी को कि जल है तो जीवन है, जल नहीं तो जीवन भी नहीं. आप सबसे अनुरोध है कि हर कोई अपनी ज़िंदगी में आज से ही ये एक प्रण ले या एक निश्चय करे कि कहीं ना कहीं अपने जीवन में हो रहे इस पानी के बिगाड़ को आइडेंटिफाई करे और उसको कम से कम करने की कोशिश करे. साथ ही साथ पृथ्वी पर पेड़ लगाए, जिससे ग्लोबल वार्मिंग की समस्या जो बढ़ रही है और जिसकी वजह से पानी कम हो रहा है और कई ज़्यादा समस्या हो रही है, वो कम किया जा सके. यही हमारा संदेश है और आप सभी से अनुरोध है कि ये संदेश आप भी आगे तक पहुंचाएं, आने वाली पीढ़ी को बचाएं.
पृथ्वी पर जीवन बचाए। थैंक यू। Pan 5. Pan 5.
5.